नमस्कार स्वादिष्ट ताड़ बनाने की विधि ताड़ा या ताड़ा बरा बनाने की सामग्री दो पके हुए ताल है इसका रस आज इस वीडियो में कैसे निकालेंगे बताएंगे दो कप चावल के पाउडर है एक चम्मच सौंप एक चम्मच घी आधा कप चीनी घिसा हुआ नारियल एक कप स्वाद अनुसार नमक तलने के लिए तेल पहले ये ताल को छील लेंगे इसका छिलका उतार कर इसकी जो तीन बीज है इस तीन बीज को एक कप पानी में डुबा कर इसकी रस घिस कर निकालेंगे अब ये जो ताल का रस निकल गया है इसको हम अच्छे से छान लेंगे बिल्कुल क्लियर चाहिए हमें इसका रस एक छन्नी में छान लिए अब ये जो क्लियर रस है इसको हमें उबालना है इसकी जब प्यूरी बन जाएगा हम किसी भी रेसिपी में डालकर बना सकते हैं इसको उबालना है हमें अब एक बर्तन में डालकर इसको अच्छे से उबाल लिए उबालने के बाद ये जो हमारा ताल का प्यूरी जो है रस जो है बन के तैयार हो गया हम इसमें दो से ढाई कप करके एक कढ़ाई में हमने ले लिए अब इस दो कप जो रस है इसको हम अच्छे से उबालें अब इसमें थोड़ा सा नमक डालें हैं इस नमक के बाद इसमें सौंफ डालें एक चम्मच सौंफ के बाद चीनी अब ये सब डल जाने के बाद चावल की जो आटा है हमने पाउडर लिए है दो कप इसको डालकर अच्छे से एक ढो बनाना है थोड़ा थोड़ा डालकर इसको अब बनाएं अब ये ढो तैयार हो गया है इस पर हम घिसा हुआ नारियल और एक चम्मच घी डालकर कर इसे ठंडा होने के बाद कूट लेंगे अब कूट लिए हम इस जो ताल का डो को अब क्या करते हैं इसको छोटे छोटे पेड़ा बना लेते हैं हाथ में थोड़ा पानी या तेल लगाकर गरम तेल में इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक से लेंगे खूब सुंदर इसका रंग आता है बिल्कुल सुनहरा है इसका रंग इसको दोनों तरफ हम सेक लेने के बाद इसको निकाल लेते हैं अब तैयार है हमारा ताल का बड़ा या ताल का करा जो है खूब स्वादिष्ट है इसको अब जरूर घर में बनाइए और खाइए इस